अरे बेटा, मुझे कुछ खाने के लिए दे दो। अरे दादाजी आ गए, आओ आओ, हम तो तुम जैसे लोगों के लिए ही है। चलो ये वाला वजन करके देखता हूँ। हाँ ये वाला बढ़िया रहेगा और खाने में भी मस्त लगेगा, क्योंकि लाल लाल तरबूज हम बेचते हैं। अरे ये 3.5 किलो हुआ। हाँ हाँ बेटा, लाओ थैले में भर दो। हाँ दादाजी, सबसे पहले प्लास्टिक में डाल देता हूँ। अब मैं आपके थैले में इसे भर देता हूँ। दादाजी और कुछ चाहिए तो जरूर बताइएगा, मैं आपकी मदद जरूर करूंगा। और हाँ रुकिए, मैं आपको कुछ पैसे दे देता हूँ। जब भी कोई चीज जरूरत पड़े तो आप जरूर खरीद लीजिएगा और आराम से जाइएगा दादाजी। दोस्तों मेरा काम पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। मैं ऐसे ही लोगों की मदद करते रहूंगा। अरे वाह जी, आप तो बहुत ही बढ़िया काम कर रहे हो।